तेरे आवती काले जरा लोकसभा चूंटणी माटे मत गणतरी हाथ धरनार छे त्यारे चूंटणी पंच हाल में करी रह्यो छे प्रेस कॉन्फरेंस सीधा जइए Advisories and all put together is total 100. So we have been interacting from behind the scene. So today we thought we will come and talk to you about this incredible story of the general elections, and we'll also try and answer whatever had happened during these seven phases, both positive, negative. So let's just go through this incredible journey of the seven phases. How do we go about it is that what has been the magnitude, what has been the effort of all of us together. Char M's ki humne baat ki thi jab hum shuru kiye the election, muscle, media, misinformation. To un char M mein MCC, unme kya hua, kaisa raha, aapko report karenge. Aur counting ke bare mein jitni baatein hain, uski preparedness kya hai, uske bare mein bhi baat karenge. To friends, it's a miracle what had happened. We'll try and talk about it more. And I'm sure all of you have been writing about it. All of you have visited the ground also, seen the polling stations for yourself, and have been part of us. We have walked together whatever had happened in these last 3 months. Let's see what had happened. So the first major story. We have created a world record of 642 million proud Indian voters. This is a historic moment for all of us, for the nation as a whole. 642 ever, anywhere in the world, in any of the electoral exercise, that's what is the number of voters. And this is, just to give you some small statistics, this is 1.5 times of the voters of all G7 countries. US, UK, France, Germany, Italy, Japan, Canada, all put together. We are comparing voters, not electors. And it is 2.5 times of the voters of 27 countries in the EU. That has been the incredible power of the voters of India. Let's see what happened next. There are 312 million proud women voters. This is also the highest ever in the world. It is larger than the 2019 elections, both the total and the women voters. So this, we feel, is the moment that we must cherish, we must celebrate, and we want to give them a standing ovation to all our voters by this. I would ask all of you to join and hand. You are all our voters. So we thank you all. We salute all our voters, all our women voters who have really come and voted in this election, including all of you. You have also voted. I know many of you. I personally know the experiences which you have had on the polling station. Let's see what happened next. 85 plus in PWD voters, we again salute them. We again salute them. It has also not happened ever. उनके घर घर जाके हमने वोट लिया, और आपके भी घर में कहीं ना कहीं आसपास में किसी ना किसी बुजुर्ग ने वोट दिया होगा, जिसकी वजह से वो भी हमारे इसमें पार्टिसिपेट कर पाए. सो दीज आर द इनक्रेडिबल स्टोरीज ऑन द पॉजिटिव नोट विच वी वांट टू टेल यू. और जहां वुमेन का प्रश्न आया, मैंने पूछे वोटर्स दिखाए थे, हमने पूरे चुनाव में ये कोशिश की कि वुमेन डिग्निटी पे कोई भी वर्ड किसी के मुंह से पॉलिटिकल पर्सन के ना निकलने पाए. अगर निकल भी गया तो उसको हम इतनी स्ट्रांग नैरेटिव और इतना स्ट्रांग वर्डेड एडवाइजरी दी है. वी फील दैट इन टाइम्स टू कम द पॉलिटिकल पार्टीज वुड ऑल्सो लर्न, द कैंडिडेट्स वुड ऑल्सो लर्न टू नॉट अटर ए अनडिग्निफाइड वर्ड अगेंस्ट द वुमेन ऑफ आर नेशन. दिस इज वॉट वी हैव अटेम्प्टेड टू सेटल बाई गिविंग एडवाइजरीज, एंड वी होप दैट दिस इज नॉट ओनली ड्यूरिंग इलेक्शंस इन पॉलिटिकल पार्टीज, बट द डिस्कोर्स against women would be generally respected and would be in a different tenor. Friends, home voting mein jin logon ne hamare sath vote diya, ye hamare loktantra ke garnayak hain. Azadi ke pehle ka Bharat inhone dekha hai, aur pichle 70 saalon mein inhone desh ki ek ek cheez mein, tarakki mein aur karya mein bhag liya hai.
इनको भी हम दिल से नमन करते हैं कि इतने दिल से इन्होंने हमारे इलेक्शंस में भाग लिया। और हमारा तजुर्बा ये कहता है कि जब हम इनके हमने सबके घर में पर्ची बांटी कि आपको 12D भरना है, लेकिन मेजॉरिटी ने हमसे ये कहा कि हम बूथ पर आना चाहते हैं, वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट, वी हैव बीन गोइंग टू द बूथ, वी वॉन्ट टू गो टू द बूथ, एंड दैट्स द स्पिरिट। और हम समझते हैं कि इससे आने वाले समय में यूथ भी इससे प्रेरणा लेंगे। सो जस्ट टू क्विकली शो यू हाउ मच ऑफ द वर्क वॉज इन्वॉल्व इन दिस, जस्ट सी, वी हैव टोल्ड यू अबाउट 1.5 करोड़ पोलिंग एंड सिक्योरिटी पर्सनल्स, बट देवर अराउंड 68,000 मॉनिटरिंग टीम्स। वो क्या कर रही थी ये भी मैं आगे बताऊंगा आपको। तो ये साइलेंट स्टोरी है जो बैकग्राउंड में चल रही थी, और 2-3 महीने के नैरेटिव में ये कहीं आती ही नहीं है, खो जाती है। कहाँ खो जाती है? 135 स्पेशल ट्रेन चल रही थी जो फोर्सेस को इधर से उधर लेके जा रही थी, 4 लाख से ऊपर व्हीकल, 1692 से ऊपर की सॉर्टीज जो पोलिंग पार्टीज को अंदर में जंगल में पहाड़ पे लेके जा रही थी, अनसंग हीरोज ऑफ आर इलेक्शंस, एंड इट्स ए मैटर ऑफ सीरियस रिसर्च एंड स्टडी कि ये लोग 1.5 करोड़ 50-60 लाख लोग जो बिल्कुल पोलिंग कराते हैं, ये अलग अलग डिपार्टमेंट से आते हैं, आपस में मिल जाते हैं और एक दिन पहले मिलते हैं और अचानक से एक जैसा 10-10.5 लाख बूथ पे एक इलेक्शन रिजल्ट इलेक्शन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। हम लोग आपस में अगर 5 लोग किसी डिफरेंट ऑफिस से आके मिलके बैठे हैं तो कितनी भी ट्रेनिंग कर लें तो आप समझ सकते हैं कि कितनी देर लगाएंगे एक काम को करने में। और ये पोलिंग स्टेशन पे जाके और किस तरह से जाते हैं ये हम बताएंगे। तो इनको भी हम सम्मान करना चाहते हैं बहुत अधिक। आपको दिखाता हूं कि इनकी वीडियो क्या करते हैं ये। कैन वी शो द वीडियो? साउंड ऑडियंस ऑफ आवर डेमोक्रेसी, फ्रॉम ऑर्गेनाइजिंग पोलिंग मटेरियल्स टू स्ट्रेटजाइजिंग लॉजिस्टिक्स, ECI officials meticulously plan every step, overcoming any challenge to ensure that democracy flourishes. Where roads won't take us, we take to the skies. Because not even the sky is the limit in our quest to ensure that every last voter in this country is reached. We go the extra mile with a smile, so you don't have to, ensuring your vote is counted and your voice is heard in our democracy. Rain or shine, scaling mountains or navigating through last mile challenges, it's the bond of camaraderie that fuels our journey. The 15 million strong team works tirelessly to ensure that democracy thrives in every corner of the country. Let us honor the indomitable spirit of those who make this mammoth exercise possible. They make the festival of democracy, Chunav ka Parv, possible, and the nation proud, Desh ka Garv. आपने देखा कहां कहां जाते हैं? कोई कंट्री का कोना नहीं है, कीचड़ में जाते हैं, पहाड़ पे चढ़ते हैं, पूरा बोझ लेके चढ़ते हैं, महिलाएं बच्चों को गोद में उठा के लेके आती हैं, ये मैं दिखाऊंगा। और जब नेगेटिव नैरेटिव्स बनते हैं, जब इनके ऊपर में आरोप लगते हैं, तो सोच के देखिए कि इनके दिल को कितनी कठिनाई होती होगी। तारीफ तो अलग बात है, लेकिन हम इनकी तारीफ करना चाहते हैं, इनको ग्रेटिट्यूड देना चाहते हैं। नेक्स्ट। और इनके ऊपर में मैंने कुछ लिखा है, वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? लोकतंत्र में जीत हार जरूरी है, मगर तुम्हारी बात कौन करता है? अभिनंदन हम करते हैं उन सभी का जिन्होंने भीषण गर्मी में, कहीं तूफान में, कहीं पहाड़ पर या किसी नाव में फर्ज अपना निभाया बगैर डिगमगाए, ताकि राष्ट्र का लोकतंत्र रहे मजबूत और तिरंगा लहराए। आप सबको हम सबकी तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन, ग्रेटिट्यूड्स। Next, friends, now what had happened, which we promised during the 16th of March, this time we haven't had many re-polls. This is an incredible story again of the
of the meticulous work of the personnel, all those who are involved in the election. As against 540, there were only 39 repolls, and of these 39 also, 25 are only in Arunachal and Manipur because of the far-flung distances. So 39 minus 25, just 14 repolls in rest of the countries, and in which 27 states have had no repolls. It has never happened like this. Next. This is another success story which all of you are aware. Aap sab pictures dekh chuke hain. 58.58% overall turnout and in valley 51.5. हमने जो आंखों में चमक है, जो भविष्य को लेकर चमक है, जो डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेशन को लेकर चमक थी, जो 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 क्राउड थी, जो भीड़ थी, उसमें हमने उसको देखा है. एंड व्हाट हैज नॉट गॉन इन टू इट. जब हम चुनाव कराने के लिए गए थे मार्च 12-13 में, तो प्रश्न पूछे जा रहे थे हमसे. हर समय प्रश्नों का जवाब देना पड़ता है कि आप साथ साथ क्यों नहीं करा रहे हैं, वो कब कराएंगे. उस समय जवाब दिया था हमने कि कराएंगे, सही समय पे कराएंगे, जरूर कराएंगे, और अब कराएंगे. अब इस फाउंडेशन पर बिल्ट करेंगे. वी अंडरस्टैंड दैट पीपल आर रेडी टू डेमोक्रेटिकली डिसाइड देयर फ्यूचर एंड वी सैल्यूट ऑल ऑफ देम. वी चेंज द पॉलिसी फॉर कश्मीरी माइग्रेंट्स सो दैट दे कैन ऑल्सो वोट एंड देयर वोटिंग वॉज ऑल्सो रिकॉर्ड. वी अबॉलिश्ड फॉर्म एम विच वॉज कंबरसम. वी ऑल्सो अबॉलिश्ड फॉर दोज हु आर स्टेइंग आउटसाइड द स्टेट द प्रोसेस ऑफ गजेटेड ऑफिसर्स अटेस्टेशन एंड अलाउड सेल्फ अटेस्टेशन. जितना इजी कर सकते थे उतना किया, और 26 स्पेशल पोलिंग स्टेशन्स बना के उनको भी वोट करना सिखाया. सी नेक्स्ट व्हाट इज हैपनिंग. दीज आर दी रियल सक्सेस स्टोरीज ऑफ द कंट्री. मणिपुर, हमने 94 स्पेशल पोलिंग स्टेशन्स बनाए 10 डिस्ट्रिक्ट में, एंड डिस्पाइट द फॉल्ट लाइन्स विच एग्जिस्ट इन दैट स्टेट, हमारे साथ आके 71.96% इनर मणिपुर एंड 51.72 आउटर मणिपुर में इन पोलिंग स्टेशंस में वोटिंग हुई. पीपल आर ईगर एंड नो मेजर इंसिडेंट ऑफ वायलेंस. दिस इज व्हाट इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इलेक्शन प्रोसेस विच हैज हैपेंड. लेट्स सी द इंक्लूसिविटी पार्ट, क्योंकि अक्सर शहरों की चमक धमक में ध्यान में नहीं आता. पर्सन्स विद पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स एसटीज पार्टिसिपेटेड इन लार्ज नंबर. वी सॉ दी फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी रियली हैपनिंग ऑन दोज प्लेसेस. द शैंपेन्स वर्क्ड, वोटेड फॉर द फर्स्ट टाइम. हमने पिक्चर्स दी हैं सबके लिए. हमारी वेबसाइट पे बहुत हाई रिजोल्यूशन फोटोज हैं, कभी कभी उनको देखिए, इस्तेमाल करिए, यू वुड रियली लव इट. कुछ विलेजेस और हेलमेट एलडब्ल्यू एरियाज में ऐसे थे जहां पहली बार वोटिंग हुई. इफ आई कैन नेम देम, 126 विलेजेस एंड 199 हेमलेट्स विद 100 पोलिंग स्टेशन इन सरगुजा विद पहाड़ी कोरवाज एज द पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप वोटेड ओवरवेलमिंगली मोर देन 88%. दिस इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इंडियन इलेक्शन. एवरी कॉर्नर, एवरी प्लेस, एवरी irrespective of the strata, everybody participated, voted. This is what it is. Booths पे जाइए, देखिए. And हमने शेयर किया है उनके एक्सपीरियंसेस, हमारे प्रेस नोट में है, आप देखिए कितनी उनको सीखने की, कितनी उनको हमारी चीज़ों से शेयर करने की, और हमारे प्रोसेस को देख के मैं देवर अमेज्ड. कभी देखा नहीं है इस तरीके से इतनी क्राउड, इतनी एक साथ एक लाइन में हर वर्ग, हर तरीके के लोग खड़े हुए हैं कंधे से कंधा मिला के, देखा नहीं था. They were extremely happy. Now this is the time to show you what we did in the 4 M's. Let us see the first muscle. Friends, this is one of the general elections where we haven't seen violence. आपको याद होगा किस तरीके की violence हम देखते थे. J&K, LWE areas of Jharkhand, Chhattisgarh, Odisha, Maharashtra, Manipur, Tripura, West Bengal. ये इट्स नॉट ए ईजी जॉब टू डू इट. इट रिक्वायर्स 2 years ऑफ ए स्ट्रांग प्रिपरेशन. एंड आज आपके सामने में रिपोर्ट करने का ये भी पर्पज था कि ये सारा का सारा एफर्ट कहीं खो ना जाए. आपको एक बार दिखाएं तो कि क्या हुआ है. एब्सोल्यूटली दिस टाइम अगर आप राइट साइड में देखते तो सारे टीवी भरे हुए होते थे
कि वायलेंस वायलेंस वायलेंस, एक छोटी सी वायलेंस होती थी पूरे दिन ट्रिगर चलता था, कोई ट्रिगर नहीं चला इस बार. एंड द एनवायरमेंट एट द पोलिंग स्टेशंस वाज रियली फेस्टिव डिस्पाइट द हीट विच ऑल्सो वी विल टॉक अबाउट नेक्स्ट. फिर कर्विंग मनी पावर,